गाइस दिस इज़ द मेन अट्रैक्शन पॉइंट ऑफ मैक्लोडगंज, जो बौद्ध मोनेस्ट्री है, जो बौद्ध टेंपल है यहाँ का, जिसके लिए लोग आई गेस आते हैं यहाँ पे। सबसे ज़्यादा लोगों को क्यूरियोसिटी है, लोगों को क्रेज़ है दैट ये कैसे रह रहे हैं, कैसे क्या कल्चर है इनका। लेकिन अपने यहाँ पे ऐसा कुछ है नहीं, जैसे इंडियंस और उनका कल्चर कुछ अलग ही होगा, तो लोगों में थोड़ा सा है, क्यूरियोसिटी रहती है कि क्या ये लोग खाते हैं, क्या पीते हैं, क्या इनके रिचुअल्स हैं, क्या ट्रेडिशंस हैं। तो दिस इज़ द मेन टेंपल ऑफ मैक्लोडगंज। सेकंड फ्लोर पे है, अभी मैं फर्स्ट फ्लोर पे हूँ, थोड़ा चिल आउट कर रहे हैं यहाँ पे। सो गाइस हम हैं सेकंड फ्लोर पे। ये है मेन टेंपल धर्मशाला का, मेन सेंटर ऑफ अट्रैक्शन। एक यहाँ पे स्टैचू है बुद्ध, महात्मा बुद्ध का। और ये टेंपल है, ये सेकंड फ्लोर पे है आके। फर्स्ट फ्लोर पे आपको मैंने थोड़ी देर पहले दिखाया था कि फर्स्ट फ्लोर पे एंट्रेंस है, उसके बाद सेकंड फ्लोर पे आपका ये टेंपल है। अभी थोड़ा कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है यहाँ पे, और अभी ऑफ सीजन है तो अभी इतने लोग हैं नहीं यहाँ पे। गाइस ये है भागसुनाग वाटरफॉल, वॉकिंग डिस्टेंस है, आप टैक्सी वगैरह कर सकते हैं, और बसेस वगैरह चलती हैं, बट थोड़ा सिंगल वे है तो इसलिए ट्रैफिक की थोड़ी सी प्रॉब्लम है। बट आप पैदल आएँ, पैदल अच्छा है, ट्रैक करते हुए आएँ। और ये लोकल मार्केट है, काफ़ी अच्छी जगह है। यहाँ पे बादल हैं ऊपर, बिल्कुल पहाड़ पे। तो ये है गाइस यहाँ का भागुसनाथ टेंपल। और वाटरफॉल जाने से पहले आपको टेंपल ही पड़ेगा रास्ते में, तो यहाँ पे आप आ सकते हैं। सामने स्विमिंग पूल बना हुआ है, तो ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, और टाइमिंग वगैरह यहाँ लिखी हुई हैं, वो आप आके देख सकते हैं और अकॉर्डिंगली अपना कोई प्लान शेड्यूल कर सकते हैं। और पैराग्लाइडिंग स्पॉट भी आस पास ही है, यहाँ पे पैराग्लाइडर्स दिख रहे हैं थोड़े से, जैसे यहाँ पे दिखेंगे नहीं आपको कैमरे में, बट दिखता है। और अगर बात करें वाटरफॉल की, तो वाटरफॉल यहाँ ही से थोड़ी सी दूर है, यहीं कहीं है, तो उसके लिए अभी हम जाएंगे आगे, देखते हैं हम। तो ये टेम्पल प्रॉपर्टी है, तो सिंपल सा मंदिर है, कुछ ऐसा अगर आप सोचेंगे कुछ बहुत बड़ा मंदिर है या कुछ है, वो सिंपल सा छोटा सा मंदिर। तो गाइस ये है भागसुनाग वाटरफॉल। रास्ता काफ़ी स्टीफ है, काफ़ी चढ़ाई है, खड़ी चढ़ाई है यहाँ पे, बट यहाँ आना बहुत कमिंग है। बहुत अच्छा व्यू है, बहुत अच्छा वाटरफॉल है, साथ साथ पानी गिरता है यहाँ पे। आप व्यूज़ वगैरह एंजॉय कर सकते हैं, स्नैप्स वगैरह जिसको शौक है, फोटो वगैरह खींच सकते हैं यहाँ पे। और भागसुनाग के बाद जो दूसरी डेस्टिनेशन है मैक्लोडगंज में, वो है डल लेक। छोटी सी लेक है, कुछ ऐसी बड़ी लेक नहीं है, बट लेक से ज़्यादा अगर आप
यहाँ का एटमॉस्फेयर, जो यहाँ के व्यूज़ हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। लेक तो ये छोटी सी लेक है, अगर आप प्लेन एरिया में देखेंगे तो इतना बड़ा कुछ, हम लोकल लैंग्वेज में जिसको छप्पड़ बोलते हैं छप्पड़ होगा, बट यहाँ पे इसे लेक बोल रहे हैं। तो चलो गुड इनफ आने के लिए ठीक है। आपको अगर व्यूज़ देखने हैं और एकदम से जैसे हम नीचे थे, नीचे थोड़ी अपना धूप वगैरह थी और यहाँ पे बिल्कुल भी धूप नहीं है और यहाँ पे ठंड काफ़ी बढ़ गई है, तो ये अच्छी जगह है अगर आप आओगे देखने के लिए। और ये मैक्लोडगंज का हमारा फाइनल डेस्टिनेशन है, सेंट जॉन चर्च। और ये जब डल लेक जाओ आप मैक्लोडगंज से तो बीच रास्ते में ही है, जाते हुए देखना, जाते हुए देख लीजिए, आते हुए देखना, आते हुए देख लीजिए। अगर बाई कार हैं तो वेल एंड गुड है, अदरवाइज़ ऑटो वगैरह भी यहाँ पे चलते हैं। 90 रुपीज़ है जो इनका पेट किराया है। और ये कुछ जगह है, व्यूज़ वगैरह बहुत अच्छे हैं। This is the church.